सो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल इंडिया टेक्निकल आर्केस्ट। सो गाइस लेके आ चुका हूँ एक नया अनबॉक्सिंग वीडियो। एंड ये अनबॉक्सिंग से ज़्यादा एक बात के लिए ज़रूरी है, वो ये है कि अगर आपका मतलब आईफोन है, मतलब 11 हो या फिर 12 हो, 12 के साथ तो चार्जर दिया जाता है लेकिन 11 के साथ चार्जर नहीं दिया जाता है, तो आप कौन से चार्जर यूज़ करेंगे, मतलब कौन से चार्जर आपके लिए बेस्ट होगा। सो वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। मतलब कई सारे ऐसे चार्जर्स हैं जिनको यूज़ करने से जो बैटरी कैपेसिटी जो है वो लू हो जाता है, जिसकी वजह से मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन सा चार्जर बेस्ट होगा आपके आईफोन के लिए। मैंने भी एक चार्जर ऑर्डर किया था, मतलब चार्जर केबल तो दिया जाता है साथ में लेकिन एडाप्टर नहीं दिया जाता है। वही एडाप्टर मैंने ऑर्डर किया था। फिलहाल ऑर्डर एडाप्टर आ चुका है एंड उसको मैं लाने के लिए इसको पूरा अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ कि कौन सा एडाप्टर आपके लिए बेस्ट होगा। ओके, सो गाइस फाइनली यहाँ पे हमने पार्सल को लेके आ गया। एंड यहाँ पे देख सकते हो ये रहा बॉक्स। बहुत ही छोटा है बिकॉज इसका जो एडाप्टर तो पता होगा ना, वो भी छोटा होता है, जिसकी वजह से बॉक्स भी छोटा है। एंड ये आ चुका है ब्लू डॉट ग्राउंड से, मतलब ये नया देखा मैंने। क्या होता है, थोड़ा डाउट वगैरह भी हो रहा है अंदर से क्या होगा, लेकिन मतलब ये जो सील है ना, ये अलग है थोड़ा। मैं जितना भी पार्सल ऑर्डर किया उनमें से ये थोड़ा अलग है। एंड यहाँ पे इसका सो गैस इसके अंदर भी मैनुअल वगैरह दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हो, आपको पता ही होगा ओरिजिनल है, जिसकी वजह से मैनुअल वगैरह दिया जाएगा ही। ये रहा मैनुअल। मतलब एडाप्टर में भी आजकल मैनुअल मिलता है, क्या बताऊँ। एडाप्टर का मैनुअल से क्या लेन देन है कुछ मतलब समझ में नहीं आया, क्योंकि एडाप्टर को कैसे इस्तेमाल करूँगा ये भी मैनुअल में देना पड़ता है। जो भी हो, यहाँ पे 2 मैनुअल मुझे मिल गया था। एंड ये रहा एडाप्टर। बॉक्स बहुत ही अच्छा है देखने में, बहुत ही मतलब क्यूट सा है। तो इसको ऐसा करके निकालना पड़ेगा। एंड ये रहा वो एडाप्टर। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो एप्पल का लोगो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये जो लोगो आप देख रहे हो, इसी लोगो की वजह से आपको पता चलेगा कि ओरिजिनल एडाप्टर है। एंड यहाँ पे एक छोटा सा डिज़ाइन दिया गया है और ये सी टाइप का है। बहुत लोगों को मतलब डाउट होता है कि यार सी टाइप का होगा या नहीं, तो यहाँ पे देख सकते हो ये सी टाइप का एडाप्टर है एंड कोई भी दिक्कत का बात नहीं होगा। एंड इसका जो वाट है वो मैं आपको बताता हूँ, ये मतलब 20 वाट का है
20 वाट का एडेप्टर है। एंड अगर आप ज़्यादा वाट का एडेप्टर लेंगे तो आपको बैटरी में बहुत ही दिक्कत आ जाएगा, मतलब बैटरी का जो कैपेसिटी है वो बहुत ही मतलब ख़राब हो जाएगा, कैपेसिटी लू हो जाएगा, जिसकी वजह से यही आपके हिसाब से अच्छा होगा, इसी एडेप्टर आपके हिसाब से अच्छा होगा। एंड और एक बात मैं बताता हूँ, मतलब गैस अगर आप एडेप्टर बाय करना चाहते हो तो आपको 3 तरह का एडेप्टर देखने को मिलेगा। जो पहला वाला है वो आपको आईपैड का जो एडेप्टर होता है बड़ा साइज का, वो बहुत ही बड़ा होगा, इतना साइज, करीब इतना साइज का होगा। सो वो एडेप्टर भी आप ले सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से वो एडेप्टर आप मत लीजिए, क्योंकि उस एडेप्टर से क्या होता है, बैटरी का जो कैपेसिटी है उसमें बहुत ज़्यादा ही नुकसान पहुंचता है। बिकॉज उसका वाट बहुत ज़्यादा है, वो करीब 60 वाट या 30 वाट का है। सो अगर आपने उसको ऑर्डर करेंगे वो बहुत ही फास्ट चार्जिंग होगा, लेकिन उसमें मतलब बैटरी कैपेसिटी में बहुत ज़्यादा ही नुकसान पहुंच देगा। सो मेरे हिसाब से ये 20 वाट का जो चार्जर है ये आपके फ़ोन के लिए परफेक्ट है। एंड इससे नीचे का जो कुछ और भी कम वाट का जो चार्जर्स होते हैं, लेकिन आप कोई भी चार्जर लीजिए, एप्पल का ओरिजिनल चार्जर ही लीजिए, बाकी चार्जर अगर आप लेंगे तो फ़ोन को बहुत ही मतलब इफ़ेक्ट कर लेगा। एंड इससे जो लू वाट का चार्जर है वो चार्जर ज़्यादा अच्छा है आपके फ़ोन के लिए, बिकॉज जितना वाट कम होगा उतना आपके बैटरी में मतलब नुकसान कम पहुंचाएगा। सो इससे भी मतलब ज़्यादा नहीं होता, मीडियम रहता है, क्योंकि इतना स्लो चार्ज होगा तो भी आपको दिक्कत होगा। मैं आपको बताता हूँ कि एक सजेशन देता हूँ, आप ऐसे ही अगर आप मतलब रात को अगर आप फ़ोन को चार्ज में बैठा रहे हो तो आप इस चार्जर से मत कीजिए, मतलब ज़्यादा वाट के चार्जर से मत कीजिए, जो लू मतलब कम वाट के चार्जर से, उन चार्जर से आप चार्ज कीजिए, क्योंकि वो फुल नाइट चार्ज होते रहेगा, धीरे धीरे होते रहेगा। सो आपके बैटरी में उतना दिक्कत नहीं पड़ेगा। इससे आप चार्ज करेंगे तो थोड़ा बहुत होगा, लेकिन आपको परफेक्ट रहेगा, मतलब ज़्यादा इफेक्ट भी नहीं होगा और ज़्यादा मतलब अच्छा भी नहीं होगा। सो मतलब टोटली परफेक्ट रहने वाला है। सो मैं आपको यही चार्जर सजेस्ट करने वाला हूँ। तो आपको 3 तरह का चार्जर देखने को मिलेगा, लेकिन इन तीनों में से यही मैं आपको सजेस्ट करता हूँ। एंड अगर आप इसका चार्जिंग टेस्ट देखना चाहते हो तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी हम इसको चार्ज पे लगाते हैं नए चार्जर से। यहाँ पे टाइम देख सकते हो 2:22 चल रहा है। एंड यहाँ पे चार्ज देखो 50% चार्ज है। अच्छा 50% चार्ज है एंड 2:22 चल रहा है। सो फिलहाल अभी हम इसको चार्ज पे बैठाते हैं। ये देखो नया चार्जर, नया एडेप्टर, नया वाला इसको मैंने लगाया एंड केबल वगैरह भी नया वाला ही है। तो अभी हम यहाँ से पूरा टाइम हमारा स्टार्ट हो जाएगा 2:22 से। आप लोग टाइम को काउंट करना स्टार्ट कर दीजिए और मैं फटाफट से इसको चार्ज पे लगाता हूँ, वीडियो को स्किप कर लेता हूँ। यहाँ पे चार्जिंग स्टार्ट हो चुका है। सो गैस यहाँ पे देखो फाइनली 3 बज चुका है। यहाँ पे टाइम आप लोग अच्छे से देख लो, 3 बज चुका है एंड चार्ज जो हो चुका है वो अभी हुआ यहाँ पे देखो 80%। ओके सो 2:22 चल रहा था, मतलब कि यहाँ पे 38 मिनट लग चुका है, करीब 38 मिनट लग चुका है एंड 38 मिनट में यहाँ पे 30% चार्ज हो चुका है। मेरा पहले 50% था, अभी 80% हो गया। सो ये एडेप्टर मेरे हिसाब से परफेक्ट है। चार्ज का स्पीड आप लोगों ने खुद देख लिया, इसका स्पीड टेस्ट भी आप लोगों ने खुद देख लिया, मतलब करीब 1 मिनट में 1% करके चार्ज यहाँ पे उठ रहा है। सो मेरे हिसाब से बहुत ही परफेक्ट है। पहले जो मैं चार्ज कर रहा था बहुत ही स्लो था गाइस, क्या बताओ, बहुत ही स्लो था, अभी बहुत ही परफेक्ट चल रहा है। सो मतलब मेरे हिसाब से ये जो एडेप्टर है एकदम परफेक्ट। सो प्राइस मतलब आपको पता ही होगा प्राइस ज़्यादा क्यों है। एप्पल का ओरिजिनल जो कोई भी प्रोडक्ट हो उसका प्राइस ज़्यादा होगा ही। एंड इसको मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था एंड आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ चुका है। एंड अगर आपको इस वीडियो में मतलब डाउट लगे कि यार ये चार्जर लूँ या नहीं, तो आप दूसरे वीडियो भी देख सकते हो। और भी यूट्यूब में बहुत सारा वीडियोस है कि कौन से चार्जर आपके फ़ोन के लिए ज़्यादा अच्छा होगा। सो उनमें से आप कोई भी वीडियो देख के आपको भी समझ में आ जाएगा कि यही चार्जर आपके फ़ोन के लिए परफेक्ट है। सो फिलहाल वीडियो को मैं अभी ख़त्म करने वाला हूँ। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड टिल देन बाय बाय। और भी एक अनबॉक्सिंग आने वाला है, बहुत ही अच्छा अनबॉक्सिंग आने वाला है। जो हेलमेट का अनबॉक्सिंग, वो उसमें एक प्रॉब्लम हो गया है, बहुत सारा प्रॉब्लम मैं अभी फ़िलहाल फेस कर रहा हूँ उसको लेके। मतलब कुरियर बॉय ने बहुत ज़्यादा ही मिसबिहेव किया मेरे साथ, वो सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिटेल्स में बताऊंगा क्या क्या हुआ है। फ़िलहाल अभी तक हेलमेट भी नहीं आया, बट उसका डिलीवरी डेट आज से 2 दिन पहले ही वो डिलीवर होने वाला था, आउट फॉर डिलीवरी भी निकल गया था। जो भी हो मैं आपको ये नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, बाय बाय।